चलो तो आज बात करते हैं इस प्रोडक्ट के बारे में। डव 10 in 1 डीप रिपेयर ट्रीटमेंट हेयर मास्क। इस प्रोडक्ट को मैं ऑलमोस्ट यूज कर चुकी हूँ, बस लास्ट का थोड़ा सा पार्ट बचा है तो मैंने सोचा आपके साथ रिव्यू शेयर करती हूँ। ये ट्रीटमेंट मास्क कंडीशनर से थोड़ा सा ज्यादा थिक है और ये प्रोडक्ट हेयर को काफी ज्यादा सॉफ्ट और मैनेजेबल बना देता है। मैं ये नहीं कहूंगी कि इस प्रोडक्ट के बहुत ज्यादा ड्रास्टिक रिजल्ट है, बट डेफिनेटली आपको आपके हेयर्स पे थोड़ा सा डिफरेंस तो जरूर नोटिस होगा कंडीशनर के बेसिस पे। अभी फिलहाल इस प्रोडक्ट का छोटा वाला टब जस्ट 187 रुपीज का मिल रहा है, तो उसकी लिंक मैं कमेंट्स में दे दूंगी। आप इस प्रोडक्ट को डेफिनेटली चेकआउट कर सकते हो और छोटा प्रोडक्ट यूज करने से आपको पता भी चल जाएगा कि आपके लिए प्रोडक्ट वर्क कर रहा है या नहीं कर रहा है।